नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ग्लोबल ज्ञान में। दोस्तों, हमारे देश में जब भी कोई शख्स नई गाड़ी खरीदता है तो वो उसका माइलेज या एवरेज के बारे में ज़रूर पूछता है। फिर चाहे वो गाड़ी 2 व्हीलर हो या 4 व्हीलर, खरीदने वाला ये ज़रूर जानना चाहता है कि गाड़ी 1 लीटर पेट्रोल या डीजल में कितना चलती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि रोज़ाना लाखों लोगों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने वाला हवाई जहाज का एवरेज क्या होता होगा? बता दें कि एरोप्लेन में इस्तेमाल होने वाले फ्यूल को ATF यानी कि एविएशन टरबाइन फ्यूल कहा जाता है। इसकी खपत के बारे में ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है और इस खबर में हम आपको यही बात बताने जा रहे हैं कि एक एरोप्लेन उड़ाने के दौरान कितने लीटर फ्यूल की खपत होती है। दुनिया के सबसे बड़े कमर्शियल विमानों में से एक बोइंग 747 के एवरेज की बात करें तो ये विमान उड़ने के दौरान हर सेकंड करीब 1 गैलन यानी कि 3.78 लीटर फ्यूल का इस्तेमाल करता है। इस तरह से 10 घंटे की उड़ान के दौरान इसमें लगभग 36,000 गैलन यानी 1,36,000 लीटर ईंधन खर्च हो जाता है। बोइंग 747 बनाने वाली कंपनी की वेबसाइट के मुताबिक 1 किलोमीटर उड़ान भरने के लिए इस प्लेन को करीब 12 लीटर फ्यूल लगता है। इस विमान में बैठकर एक बार में 568 लोग तक सफ़र कर सकते हैं। इसकी अधिकतम रफ्तार 900 किलोमीटर प्रति घंटा है। हवाई जहाज़ों में होने वाली इतनी ज़्यादा ईंधन की खपत को देखते हुए यहाँ भी उसे बचाने के लिए कई तरीके अपनाए जाते हैं, जिसमें सबसे खास तरीका विमानों की डायरेक्ट रूटिंग का होता है, यानी कि फ्लाइट्स को लंबे रास्ते से ना ले जाकर सीधे रास्तों से ले जाया जाता है। फ्यूल सेविंग के लिए ये तरीका सबसे ज़्यादा अपनाया जाता है। इसके अलावा फ्यूल बचाने के लिए आम गाड़ियों की तरह ही विमानों को भी एक निश्चित स्पीड पर उड़ाया जाता है, जिससे ईंधन की खपत कम होती है। इसके अलावा विमान का कम वजन भी कम ईंधन खपत में फ़ायदा करता है। जिस हवाई जहाज़ का वजन जितना कम रहेगा उसमें ईंधन की खपत उतनी ही कम होती है। दोस्तों, कई तरह के होते हैं एविएशन फ्यूल। सामान्यतः एविएशन सेक्टर में इस्तेमाल होने वाला फ्यूल 2 तरह का होता है, जेट फ्यूल और एव गैस। एविएशन गैसोलीन, इसमें से जेट फ्यूल जहां अनलीटेड केरोसिन बेस्ड होता है और बड़े बड़े एयरक्राफ्ट में यूज़ होता है। वहीं एव गैस छोटे से पिस्टन इंजन वाले एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होता है। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।